इतना जल्दी? हम्म। अब मैं कोई और काम कर रहा हूँ फिर सारा कुछ छोड़ के। छोड़ छाड़ के, मतलब सारा कुछ छोड़ छाड़ के आगे वहीं मुंह लगा दो, है ना? हाँ फिर हाँ। बात तो वही है। कब से अब चाहिए, अब चाहिए। अबे तो चाहिए भी, मैं तो कह ही रहा हूँ ना, मैं ये कह रहा हूँ। मेरे से बात करो। क्या मेरे से बात इतना ज्यादा? क्या क्या करवाना है? एक नंबर, दूसरा, तीसरा, हाँ